हे भगवान, आंधी भी बारिश भी, घर में खाने को कुछ नहीं है। का जल्दी कुछ बना, बच्चे भूखे बैठे हैं। सास जी, पर यहाँ कुछ नहीं है। बहाने मत बना, कुछ भी कर। बस मुरमुरे, प्याज, टमाटर जो है उसी से बनाऊंगी आज तो। माँ जी खुश हो जा बस आज गाज का। अरे इतना स्वाद! आपको पसंद आया सास जी?